इस आदमी का नारियल वाला टोकरी लेकर घर जाता है। तो उसके घर लेकर जाता है नारियल वाला, खुश होकर उसे 2 नारियल दे देता है। इसे अपनी टोकरी में डाल देता है और आगे देखता है तो एक मसाला वाला अपना मसाला पीस रहा होता है और मसाले को कूट रहा होता है और बहुत ज्यादा थक चुका था। तभी वहाँ पर भीम आता है। भीम कहता है मुझे मसाला दो। उसे मुझे मसाला देता है तो वो चुटकी लेकर चुटकी में पीस देता है और उसे भीम पाउडर बना देता है। और मसाले वाला देखकर चौंक जाता है, उसे और भी मसाला और देता है, मसाला पाउडर बना देता है। देखकर मसाला वाला खुश हो जाता है और इस वीडियो में आने वाला है मजा। तो भी हमारे वीडियो पर नए हैं, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और जो भी अपनी माँ से प्यार करता है वो कमेंट करना ना भूले, कमेंट में माँ जरूर लिख दे। और भीम आखिरी तक बहुत सारा सामान इकट्ठा कर लेता है।